एक बार एक डॉग स्कूल जा रहा होता है, लेकिन वहां दो अमीर बाप की बिगड़ी औलाद उस बेचारे का मजाक उड़ाने लगते हैं, जिस वजह से वह कबाड़ा इकट्ठा करने लगता है, जिससे कबाड़ा बेचकर उसे कुछ पैसे मिल जाते हैं। फिर वह ईंटा और प्लास्टर की मजदूरी करने लगता है, उससे भी कुछ पैसे मिल जाते हैं, लेकिन वह पैसे स्कूल ड्रेस खरीदने के लिए कम थे। फिर वह जूते पॉलिश करता है और बाजार जाकर तरबूज बेचने लगता है। तरबूज बेचने के बाद उसके पास काफी पैसे हो जाते हैं और वह मार्केट जाकर अपने लिए ड्रेस खरीदकर वह अगले दिन स्कूल जाता है और वहां पर वह दोनों उसे देखकर हक्के बक्के रह जाते हैं। इस बेचारे गरीब कुत्ते के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब करना तो बनता है, ताकि यह अपने लिए अच्छे कपड़े खरीद सके।